हेलो गाइस, ये है डॉक्टर साहब रजनीकांत जी। ये गर्दन का इलाज कर रहे हैं, गर्दन का स्टिफनेस, नेक पेन जिसे कहते हैं। सी हाउ ही इज डूइंग एंड स्माइलिंग। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लोगों को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। साथ में आप सब्सक्राइब भी करें, घंटी बजा दें ताकि आपको वीडियो सबसे पहले पहुंच जाए।